इस कार को हम लोग हैंड से कंट्रोल कर सकते हैं। इस कार में इसको डालने के बाद शूट कर सकते हैं और अपनी ये कार तो 3 kg के ईंट को भी खींच लेती है। और मैंने कुछ दिन पहले ही बहुत सारे पैसे देकर इतनी सारी चीजें खरीदी है और अगर ऐसे ही सारा पैसा उड़ाऊंगा तो एक दिन भिखारी बन जाऊंगा। लेकिन आप लोगों के लिए मुझे हर वीडियो में कुछ नया तो दिखाना ही पड़ेगा, तो इसीलिए इस गिफ्ट में है ऐसी चीज जिससे हम सभी का सपना पूरा हो सकता है, आईफोन खरीदने का। देखो देखो, बिना लाइक किए ही इसको देखना चाहते हो, जल्दी से लाइक कर दो। तो ये है एक 2-in-1 बैंक, जिसके अंदर पैसे डालो और फिर यहाँ पर क्रॉस कर दो और ये सभी क्रॉस कर दोगे तो इसमें 1 लाख रुपए जमा हो जाएंगे। तो ये चाहिए तो यहाँ पर क्लिक करो।